स्वर सुधा मंच पर प्रस्तुत है मैथिली शरण गुप्त के काव्य से पंचवटी। सरल तरल जिन तुहिन कणों से हस्ती हर्षित होती है, अति आत्मीय प्रकृति हमारे साथ उन्हीं से रोती है। अनजानी भूलों पर भी वह अधे दंड तो देती है, पर बूढ़ों को भी बच्चों सा सदैव भाव से सेती है। 13 वर्ष व्यतीत हो चुके, पर है मानो कल की बात। वन को आते देख हमें जब आर्त अचेत हुए थे तात। अब वह समय निकट ही है जब अवधि पूर्ण होगी वन की। किंतु प्राप्ति होगी इस जन को, इससे बढ़कर किस धन की। और आर्य को राज्य भार तो वे प्रजार्थ ही धारेंगे। व्यस्त रहेंगे हम सबको भी मानो विवश विसारेंगे। कर विचार लोकोपकार का हमें न इससे होगा शोक, पर अपना हित आप नहीं क्या कर सकता है यह नरलोक। मंझली माँ ने क्या समझा था कि मैं राजमाता होंगी, निर्वासित कर आर्य राम को अपनी जड़ें जमा लूंगी। चित्रकूट में किंतु उसे ही देख स्वयं करुणा थकती, उसे देखते सब वह थी निज को ही न देख सकती। अहो राजमात्र तब यही था, हुए भरत भी सब त्यागी, पर 100 सम्राटों से भी है सचमुच वे बड़भागी। एक राज्य का मूढ़ जगत ने कितना महामूल्य रखा, हमको तो मानो वन में ही है विश्वानुकूल रखा। होता यदि राजत्व मात्र ही लक्ष्य हमारे जीवन का, तो क्यों अपने पूर्वज उसको छोड़ मार्ग लेते वन का। परिवर्तन ही यदि उन्नति है तो हम बढ़ते जाते हैं, किंतु मुझे तो सीधे सच्चे पूर्व भाव ही भाते हैं। जो हो जहाँ आर्य रहते हैं, वहीं राज्य वे करते हैं। उनके शासन में वनचारी सब स्वच्छंद विहरते हैं। रखते हैं संयत्न हम पुर में, जिन्हें पिंजरों में कर बंद। वे पशु पक्षी भाभी से हैं हिले यहाँ स्वयं भी सानंद। करते हैं हम पतित जनों में बहुधा पशुता का आरोप। करता है पशु वर्ग किंतु क्या निज निसर्ग नियमों का लोप। मैं मनुष्यता को सुरत्व की जननी भी कह सकता हूँ, किंतु पतित को पशु कहना भी कभी नहीं सह सकता हूँ। आकर विचित्र पशु पक्षी यहाँ बिताते दोपहरी, भाभी भोजन देती उनको पंचवटी छाया गहरी। चारों चपल बालक जो मिलकर माँ को घेर खिजाते हैं, खेल खिलाकर भी आर्या को वे सब यहाँ रिझाते हैं। गोदावरी नदी का तट यह ताल दे रहा है अब भी, चंचल जल कलकल कर मानो तान दे रहा है अब भी। नाच रहे हैं अब भी पत्ते, मन से सुमन महकते हैं। चंद्र और नक्षत्र ललक कर लालच भरे लहकते हैं। चंद्र और नक्षत्र ललक कर लालच भरे लहकते हैं।